भुवनेश्वर कल्पना छक ओभरब्रिज पाखे फल बजार अग्निकांड गतकाली विलंबित राति निया लगी मां तारिणी वेंडिंग जोन में 25 टी फल दुकान जली जाइए। अग्निशम बाहिनी पहुंची निया को आयत्त कर अग्निकांड में लक्षाधिक टंकार फल और सामग्री पोड़ जाइए। अर्चना सतपथी आम प्रतिनिधि आम सहित जोड़ी होती। अर्चना जाना चाहबू कल्पना छक पाखे वेंडिंग जोन रे फूड ट्रक रे अग्निकांड एवं फूड जेतिक फल दुकान थिला पाखापाखि 25 टी फल दुकान जली संपूर्ण रूपे पाउंस हो जाइए, जहां आम विजुआल्स देखि पार्छु। अर्चना पूरा अपडेट कौन केते राति रे एभली भाबे अग्निकांड होला? देखो गतकाली राति 12 ରୁ 1 ମଧ୍ୟରେ ଏଭଳି ଘଟଣାଟି ଘଟି ଯାଇଛି ଏବଂ ଅଗ୍ନିକାଣ୍ଡ କିତି ହେଇଛି କେଉଁ କାରଣରୁ ହେଇଛି ତା ବର୍ତ୍ତମାନ ଯଦିଓ ଅସ୍ପଷ୍ଟ ରହିଛି, କିନ୍ତୁ ସ୍ଥାନୀୟ ଲୋକ ଯେଉଁମାନେ ଫୁଡ୍ ଦୋକାନୀ ରହିଛନ୍ତି ସେମାନଙ୍କ କହିବା କଥା କେଉଁଠି ନା କେଉଁଠି ସର୍ଟ ସର୍କିଟ୍ ହେଇଛି ଏବଂ ତାରି କାରଣରୁ ଏଭଳି ଗୋଟେ କାଣ୍ଡଟି ଘଟି ଯାଇଛି। ଯାହା ପ୍ରତି ସୂଚନା ରହିଛି ଗତକାଲି ରାତି 12 ରୁ 1 ମଧ୍ୟରେ ଅଚାନକ ଦୋକାନ ବନ୍ଦ କରି କିଛି ବ୍ୟବସାୟୀ ବାହାରିଥିଲେ। ସେହି ସମୟରେ ହିଁ ଗୋଟିଏ ଦୋକାନରେ ଅଗ୍ନିକାଣ୍ଡ ଘଟିଥିଲା ଏବଂ ତା ପରେ ପରେ ଅଗ୍ନିକାଣ୍ଡ ବ୍ୟାପି ଯାଇଥିଲା। ଧୀରେ ଧୀରେ फायर टीम आसले जेहेतु कल्पना छक पाखे रही। अर्चना जितेबाला निया लगिला सांगे सांग कहीं देखी कि अग्निशम बाहिनी को खबर देते कि ना ना बहु विलंब होगा जो 25 टी फल दुकान जली पोड़ी पाउंस हो जाइए? निश्चित देखो जेहेतु अग्निकांड घटी जाइए विलंबित राति पाखापाखि राति 1 समय तेणु सांगे सांगे अग्निशम बाहिनी सेठारे पहुंची पार नथिला। सामान्य विलंब घटी जार फलस्वरूप 20 ରୁ अधिक फल दुकान जली जाइए बोली जहाँ पाखे सूचना रही। किंतु स्थानीय बासिंदा जो कहवा कथा जो प्रत्यक्षदर्शी रही सूचना मुताबक पर पर अग्निशम बाहिनी आसीथिला पहुंचवा पर ही निया को से आयत्त कर सफल होते। किंतु कहीं अग्निकांड घटिला सर्ट सर्किट कारण ना आउ किसी कारण रही से नहीं तो वर्तमान पर्यंत प्रारंभिक तदंत होना। प्रारंभिक तदंत पर ही जना पड़ो जो अग्निकांड पक्षर कारण कौन। किंतु किसी लोक ये आहत होती जो मैंने पर कैपिटल हॉस्पिटल को स्थानांतरित करागला और स्वास्थ्य अवस्था वर्तमान स्वाभाविक रही जहाँ हमको सूचना मिली। अर्चना जहाँ कहते किसी लोक आहत होती अग्निकांड किंतु से सुस्थ अच्छा ये आश्वस्ति देला भाया कथा। अर्चना किंतु अन्यपटे 25 टी दुकान अर्थात 20 ରୁ ऊर्ध्व फल दुकान जो मैंने निजर रोजगार करते फल दुकान निजर निजर परिवार चलाउते फल दुकान कहीपर जे गोटे प्रकार बेउसा उजुड़ी गला। 25 टी फल दुकान रे हुए तो ये फल साउंड थे आसी व्यवसायी मैंने जे किछि बंची जाइछि बोध हुए। अर्चना पहुंचले कि व्यवसायी मैंने क्षयक्षतिर आकलन कले कि? देखो जेहेतु गतकाली राति 12 ରୁ 1 समय भर अग्निकांड लगी से समय दुकान बंद करके प्रत्येक फल दुकानी निज निज घर को फेरुवा समय रही। किसी दुकान बंद रही आउ किसी दुकानी जो दुकान में अग्निकांड घटी अग्निकांड खबर पाइबा पर अग्निशम बाहिनी पहुंचवा पर समस्त सेठारे पहुंची आपड़ी पाखापाखि लक्षाधिक टंकार संपत्ति प्रत्येक व्यवसायी नष्ट होती। प्रारंभिक तदंत पर तो जना पड़ो वास्तव पक्ष अग्निकांड कारण कौन रही व्यवसायी मैंने चिंतार रही जे अग्निकांड जो भाव में घटी गोटे नुह कि 2-3 पाखापाखि 20 ରୁ ऊर्ध्व दुकान जो अर्चना अग्निकांड कारण खोजा सहित जहाँ क्षतिपूरण होती व्यवसायी से क्षतिपूरण मिल। बहुत बहुत धन्यवाद अर्चना समस्त सूचना।